एक कफ सिरप पीने से मध्य प्रदेश और राजस्थान में कई बच्चों की मौत हो जाती है, पर कैसे? कफ सिरप के टेक्सचर को स्मूथ करने के लिए और मीठा करने के लिए एक केमिकल का यूज किया जाता है जिसका नाम है प्रोपाइलिन ग्लाइकोल, जो कि एक रेगुलेटेड मात्रा में सेफ होता है। लेकिन इसका एक चेप इंडस्ट्रियल सब्स्टिट्यूट है जिसका नाम है डाईएथिलीन ग्लाइकोल, जो अगर कफ सिरप में थोड़ी सी भी मात्रा में प्रेजेंट रहा तो किडनी और ब्रेन को डैमेज कर सकता है। अब इस पर तो जांच चल रही है, पर पास्ट में देखा गया है कि कुछ कंपनीज ने अपने कॉस्ट को कट करने के लिए और प्रॉफिट को इंक्रीज करने के लिए अपने कफ सिरप में बीईजी को इंटेंसली ऐड किया है। अब यहाँ पर बात आती है बिना कफ सिरप के बच्चों की खांसी को कैसे ठीक किया जाए। तो देखिए, बच्चों में जो कफ होता है मोस्टली वायरस की वजह से होता है। ऐसे में बच्चों को स्टीम दे, गुनगुना पानी दे। 1 साल से ऊपर का बच्चा है तो जिंजर और हनी भी ऐड कर सकते हैं। एंड मोस्ट इंपोर्टेंट, पेशेंस भी रखें।